मॉर्निंग पब्लिक। आज 24 नवंबर है शायद, संडे। सुबह के 7:30 बज रहे हैं। राइड का टाइमिंग था 7 बजे। आई एम द ओनली वन हुज लेट। आई एम द वन हुज द मोस्ट लेट। तो भाग के जा रहे हैं अपने ग्रुप के पास। वहाँ पहुँच के आपको स्टेटस अपडेट देते हैं। तो राइड इज बिगन। सबसे आगे क्षितिज, उसके पीछे है आई थिंक मयंक और मनोज, आई फॉरगॉट दिस गाइज नेम। एंड हमारे पीछे एक और एक आई थिंक हिज नेम इज मिलिन। तो 5 of us, नॉट मैनी। और टुंगरेश्वर जा रहे हैं। तो स्टेटस अपडेट करेंगे बाद में, अभी निकले हैं बस। और आज की राइड थोड़ी फास्ट पेस होगी शायद। चलो विल कीप यू गाइस पोस्टेड। Off-roading today, and it's not really off-roading, it's kind of training. Like Sujit said, it won't be off-roading, it would be trailing. He is up ahead, the first bike. I really love what this person has done with his Avenger. There goes the अगर मेरी बाइक गिरी शॉर्टलिस्ट किया था मैंने लेने के लिए। ये वाला प्लान? हाँ, ये लेने के टाइम पे बहुत सारी बाइक शॉर्टलिस्ट किया था। मोजो भी किया था उसमें। मोजो इतना पर ये सारा है ना, ये सब सिंगल सिलेंडर है। हाँ, सब सिंगल सिलेंडर। ये भी मोजो भी सिंगल सिलेंडर है। सिंगल लगा नहीं, मुझे लगा ट्विन एग्जॉस्ट है, सिलेंडर सिंगल है। जालिम आफत। Still in Mumbai. Pretty close to Mumbai.
नदी खूबसूरत, वाह। ओ भाई ऊपर चढ़ना है, ऊपर चढ़ना है, चढ़ सकते हैं। अरे बाप रे बाप रे, सवाल क्या, ग्लासेस है पूरा नीचे। Oh, something from the Indiana Jones movie. एक मट्टी यूज होती है ईंट बनाने को। आगे रुकना है, लेफ्ट कॉर्नर पे। यहाँ अंदर जाना है, अंदर जाना है। Civilizations. No idea what is this for. So I'm going to see the big nothing. This is one spot. Is that Pelar Dam? Is that Pelar? ये उधर भी सिविलाइजेशन है। आज का तो पहला डैम है। That is Pelar. Fuck, I have a video of this place, yeah. About to reach. No. That place I had come during the monsoons, Pelar. वहाँ से ये ऊपर कुछ नहीं दिख रहा था। बस पीछे आओ। इधर आगे है। अब आगे बहुत है, मैं कूदता हूँ, मुझे कैच करो। बहुत है। कैच करोगे? कौन सा है वो कैप? GoPro 2018